अब देख रहे हैं पाक सिंध 24 न्यूज में हूं आपका होस्ट इरफान शेख ठट्ठा से रिपोर्ट कर रहे हैं शान अली शेख। घारो शिकागो फ्रेंड्स की जानिब से घारो गोलाई के करीब वाक़ कच्ची आबादियों में बरसात से मुतासरा 210 गरीब और मुस्तहिक खानदानों में राशन तकसीम किया गया। मुश्किल हालात में मिलने वाली इस मदद पर मुतासरा खानदानों के चेहरों पर खुशी के आसार नुमाया दिखाई दिए। राशन की तकसीम के दौरान शिकागो फ्रेंड्स के रज़ाकार फारूक भवानी भी मौजूद थे। इस मौके पर मकामी मकीनों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शिकागो फ्रेंड्स ने मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत करते हुए मसीहाई का किरदार अदा किया है। उन्होंने डोनर्स के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए दुआ की कि अल्लाह ताला उनकी काविशों को कबूल फरमाए और उन्हें मजीद हिम्मत और तौफीक अता करे।